मतलब सुबह में 6.5 लीटर दूध हाँ देती है। हाँ हाँ। और फिर शाम को 5 लीटर शाम को। मतलब एक जानवर, ये भैंस जो है मतलब 1.25 लेकर आए थे वहाँ से। काफ़ी रेंज का लेके आया है इसको भैंस। ये जो बैठी है वैसे हाँ। इसकी कम से कम 8 लीटर टाइम पे इसका है। 8 लीटर हाँ, इसका इसमें 1.80 मिल रहा है, नहीं दे रहे हैं इसका। मतलब 1 लाख 80 रुपये मिल रहा है इसका। 1,80,000 इसका मिल रहा है। हाँ। इसको थोड़ा खड़ा करके दिखा सकते हैं। मतलब इस भैंस में क्या ये है मुर्रा है मतलब, जो है, ये नस्ल मतलब हमको है। पता नहीं है मतलब मुर्रे का मतलब क्या होता है मतलब। इसका नस्ल जो है मोट चाम के पतली चाम के होते हैं सब, अच्छी दूध होती हैं जो शुद्ध होती हैं, मतलब थोड़ा उछलना कूदना कम होता है। वो भैंस जो थन की होती हैं और जो मुर्रा के नस्ल के होते हैं वो अधिक दूध देती मतलब हैं। सींग के मतलब जो सींग रहता है उसको क्या बोलते हैं मतलब?